हेलो माय डियर फ्रेंड, कैसे हो सारे। फिलहाल सारे तगड़े और मस्त होंगे। तो देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे अपनी स्वराज काफ़ी बॉम्ब लग रहा है गाइस एकदम से। टायर्स भी, अगला टायर जो है चेंज करवा दिया गाइस। क्या ही तबाही लग रहा है। और सामने दिखाता हूँ गाइस, ये देखो गाइस। ओके भाई मच्छर। ओ भाई, ये कौन सी ट्रैक्टर है यार, थोड़ा देखो तो लगे से पास से दिखते हैं। ओके अभी यार हमारे घर वाले भी ना बहुत आवाज़ करते हैं यार। देखो गाइस, न्यू हॉलैंड है भाई, काफ़ी तगड़ा दिख रहा है गाइस। न्यू हॉलैंड भी इससे बड़ा दिख रहा है क्या, ऊंचे पे खड़ा हुआ है ना, वहाँ से ऊंचा लग रहा है। तो दिखते हैं भाई, स्वराज से स्टैंड करते हैं और कैसे चलता है देखते हैं इसका। आज होगा दोनों में टोचन हो भाई, घूम रहा है काफ़ी तगड़ा। घूम तो रहा है मस्त। अब देखना, आप लोग घुमाऊंगा कैसे, बता बता के घुमाऊंगा। ओके ये मेरी राइट भागी नहीं रही मैं ट्रैक्टर हुए। अबे ये साला इधर से घूम गया, सामने बस आ गया। देखो भागी नहीं रहा ट्रैक्टर में ये। अब देखो पकड़ा स्पीड, फिर से छोड़ दिया स्पीड, फिर से पकड़ा स्पीड। ए लो भाई, लैग भी कर गया इधर, ठोक दिया हमने सीधा बस वाले के पीछे पछवाड़े में। ओ भाई फिर से तबाही सीन है, पलट नहीं रहा है यार ट्रैक्टर। पापा आ रहे क्या? नहीं पापा नहीं है, कोई और है। अब न्यू हॉलैंड को लाते हैं। ओके तो गाइस, जो नए चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लें। ओके न्यू हॉलैंड को लाते हैं, फिर टोचन करते हैं दोनों में। अभी स्टैंड बाकी भाई, अभी न्यू हॉलैंड से स्टैंड करेंगे। ओके तो आप लोग बने रहिएगा हमारे चैनल पे। ओ भाई क्या ही घूम रहा है अभी। भयंकर घूम रहा है भाई न्यू हॉलैंड। देख रहे हो ना गाइस, कंट्रोलिंग है यार, इतना कंट्रोलिंग। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। ओ भाई ओ भाई ओ भाई, कंट्रोलिंग देखते देखते हम कहाँ चले गए। वहाँ पे स्वराज है ना, देखना आप। भाग ही नहीं रहने तो भी घुमा देते हैं। देखो इसको इधर लगाते हैं, आप घुमाते हैं। ओके क्या माहौल बनता है देखते हैं हम। स्वराज को चले जाते हैं देखिए। देखना वहाँ पे न्यू हॉलैंड है, देखना। अबे यार बीच में पेड़ आ गया सारा। अबे ठोके ठोके, अरे भाई ट्रैक्टर देखो। ओ भाई सीधा भी हो गया।
जबरदस्त एक्सीडेंट हो गया। साला बीच में पेड़ आ गया, कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे। मगर दोनों बवाल लग रहे हैं भाई, ट्रैक्टर दोनों के दोनों बवाल। तो गाइस हाँ आदमी आए, टोचन करते हैं गाइस। मम्मी बुला रही है, कुछ नींबू पानी बनाए हुए हैं। आ गए। तो गाइस देख सकते हो टोचन हमने कर दिया। ओके, इसको बैक कर देते। तो गाइस दोनों ट्रैक्टर को ऑन कर दिया हमने। अभी तो चालू कोई नहीं है, अब चालू करके दिखाते हैं। साइलेंसर से तुम्हें देखें गाइस। लाइट नहीं आ रहा मामा, लाइट नहीं आ रहा। तो देख सकते हो गाइस दोनों को हमने टोचन कर दिया है। फ्रंट लगा दे, देखो ये कितना तेज खींचा, बैक लग गया। तो गाइस चलते हैं। ओके, अभी शरबत पी रहे थे ना, फ्रंट लगाते हैं। ओके, ले जबरदस्त। ये भाई देखना है, देखना है स्वराज, बाहर है स्वराज, बाह। देखो गाइस क्या माहौल बना रहा है स्वराज। भाई स्वराज ले गया, पावर है भाई स्वराज में, मानना पड़ेगा। जय पहलवान स्वराज। बारे पहलवान, देखो अब उसकी बारी। ले हिच, हमने ब्रेक लगाया पूरा। रोक दू से, देखो पिछला टायर देखो मेरा भाई, उसका हालत ख़राब हो गया। इसके साइलेंसर से देखो कितने धुएं निकल रहे हैं गाइस। अभी हम जहाँ आगे का चक्कर थोड़ा सी घुमा दिए ना, रुक जाएगा सीधा, देखना। देखना अबे रुक तो जा। देखो गाइस अभी तो हल्का हल्का खींच रहा है भाई। आप देखो पावर लगाते हैं। अबे पावर लगानी नहीं दे रहा है मेरे को, ये लड़ा दिया मेरे को। देखो खींच कैसे रहा है, फंसा के खींच रहा है गाइस, पेड़ में मेरे को फंसा दिया। जबरदस्त पावर लगा रहा है गाइस। देखो हमारे ट्रैक्टर का बॉडी हिल जा रहा है भाई। अब उसको देखें, लो गाइस स्वराज की बारी। इसका भी बॉडी ही हिल रहा है। अभी भाई इसका तो तेज हिल रहा है, स्वराज काफी ज्यादा पावर लगा रहा है। तो गाइस निकाल दे बाहर से, देखो लो भाई चले गया फिर से। अबे यार ये तो रोक ही नहीं पा रहा न्यू हॉलैंड से आज इस पे। अबे यार पूरा साइलेंस। अच्छा ब्रेक मारते देखते क्या होता है। आए में लेके
पूरा ब्रेक मार दिया गाइस, मगर तभी देखो इसका स्पीड देखो, स्वराज का स्पीड ही नहीं कम हो रहा है भाई। आउट आउट एकदम पूरा आउट स्टैंडिंग है भाई, लाजवाब। रुक गया, पता नहीं क्या हुआ, बंद हो गया, ट्रैक्टर ही बंद हो गया, देखो बंद हो गया ट्रैक्टर। तो कोई नहीं गाइस, दोनों ट्रैक्टर बवाल है, तो चलते हैं घर, टोचन छोड़ देते हैं। तो रेस करते हैं क्या, चलो रेस करते हैं। चला जा शेर, आजा आजा आजा। अभी शेरवा लोग कहाँ रह जाते हैं। देख भाई बहुत तेजी मारा है बड़े भाई, ओ भाई रेस यहीं तक है गाइस, देखो लो भाई जीत गए रेस। शेरा कहाँ है, शेरा शेरा तो उधर ही रुक गया, शेरा के पास चलते हैं भाई, शेरा से रेस जीत गए हम। कोई नहीं, शेरा से रेस जीत गए गाइस हम, शेरा को लाते हैं भाई। आज तो टोचन भी जीते और रेस भी जीते, मज़ा आ गया, पूरा बॉम्ब ब्लॉग है भाई। न्यू ऑर्लिन्स से रेस जीता हमने। ख्याल कर चढ़ा मुंडमा इसे जिना ज़्यादा अबे भाई ये दिखो, साला ठोक दिया मेरे को। क्या निकल गया, साइड लगाते हैं भाई, टायर्स काफ़ी बड़े पिछला इसका, ब्लॉग भी काफ़ी बॉम है गाइस। जा रहा हूँ माँ, जा रहा हूँ। तो गाइस मिलते हैं बाद में, ओके। मम्मा हमारी काफ़ी गुस्से में है, तो जो नए हो सब्सक्राइब कर देना, और जो लास्ट तक देखे वो भी सब्सक्राइब कर देना, और थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।